फजल जी प्लीज अपना फोन उठाइए वरना कॉल कट जाएगा। बहुत ही देर से फोन बज रहा है आपका। हेलो मिस्टर फजल, प्लीज पिक अप द कॉल। फजल भाई कृपया करके फोन उठाइए, आपका बहुत ही देर से फोन बज रहा है। आपको दिल दिल से याद किया जा रहा है, कृपया करके फोन उठाइए। फजल जी आप कहाँ पर हैं? प्लीज फोन रिसीव करें।